पवन जायसवाल के जैसे हो जैसे निकालेंगे। विकास नहीं कर रहे हैं, विनाश कर रहे हैं बीजेपी वाले लोग। 125 बिजली फ्री किए हैं, चार मतलब पार्टी है बहुत जो काका करने दीजिए। नमस्कार, मैं रंजीत कुमार कुशवाहा। अभी आप देख रहे हैं कल की बिहार न्यूज। मैं फिलहाल ढाका विधानसभा क्षेत्र गवंडरी पंचायत पहुंच गया हूं। चुनावी माहौल चल रहा है, अभी यहाँ के लोगों से कुछ जानने का प्रयास कर रहा हूं। यहाँ पे क्या बोलबाला और किसका वोट है, मतलब यहाँ पे अभी जो बीजेपी से विधायक है, वर्तमान विधायक पवन जायसवाल जी हैं, और आरजेडी से यानी आरजेडी से आ रहे हैं फैसल रहमान जी, जो पूर्व विधायक है, 2015 से 2020 तक विधायक रह चुके हैं, और AIMIM से आ रहे हैं राणा रणजीत सिंह और डॉक्टर LV प्रसाद आ रहे हैं जन सुराज से। मैं यहाँ पे कुछ लोगों से जानने का प्रयास कर रहा हूँ कि यहाँ पे किनका बोलबाला है। जी, अपना नाम बताएंगे? मेरा नाम राजीनंद साहू। जी राजीनंद साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगा, आप अभी जो चुनावी माहौल चल रहा है, किसको सपोर्ट कर रहे हैं आप? अभी तो हम लोग नया चेहरा को सपोर्ट करेंगे। अभी जन स्वराज अभी नया चेहरा उभर कर आया है, उन्हीं को हम लोग तन मन से है, उनका मेंबर भी हम लोग हैं, उनका प्रचार भी करता है, आप वोट भी हो जाता है उनका। आप लोग उसी को वोट करेंगे? यानी अच्छा नया चेहरा है, नया चेहरा है, यानी बदलाव चाह रहे हैं। लेकिन हैं। कुछ लोगों का कहना, विरोधियों लोग का कहना है कि ये तो वोट काटवा पाती है, वोट जो काका कहने ना दीजिए, कहने से होगा। वोट गिरेगा तब कहाँ लगेगा कौन वोट कटवा है कौन नहीं कटवा है। यानी वोट आने के बाद समझ में आएगा लोगों को। यानी नया चेहरा हर हाल में LV प्रसाद जीतेगा, जीतेगा, जीतेगा ही जीतेगा। यानी पूर्ण विश्वास के हर हाल में LV प्रसाद जब जीतेगा, यहाँ जन स्वराज का सरकार बनेगा, तो यहाँ पे बदलाव होगा, पूरी की पूरी बदलाव होगी। जो शिक्षा में सुधार मतलब होना चाहिए, और जो स्वास्थ्य को लेके मतलब भिड़ा हुआ है सिस्टम में, सब सुधार आ जाएगा, सब सुधारा जाएगा। खुद वो स्वास्थ्य से जुड़े हुए हैं कि नया चेहरा है, काम करेंगे, काम करेंगे। चलिए, मैं और लोगों से जाने का प्रयास कर रहा हूँ। जी, आप कहाँ से हैं? हम लोग भैया कहो कुछ करिए कि हम लोग पवन जायसवाल के जैसे हो जैसे निकालेंगे। पवन जायसवाल? हाँ, या गर्दन कट जाए या झुक जाए। वर्तमान विधायक घर हमारा चार मोहन है, नाम लक्ष्मण पासवान है। हम नमक खाते हैं, उसको नमक को सैयद देना है तो देना है, यानी बीजेपी को जिताना है, जीताना है। लोगों से मैं जाने का प्रयास कर रहा हूँ। जी, आप कहाँ से हैं? चांद मोहन से। जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा, अपना नाम बताएंगे? राहुल कुमार। जी, राहुल कुमार जी, आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं? जी, हम पवन जायसवाल का सपोर्ट है। पवन जायसवाल को? जी। क्या बात है, काम किए हैं पवन जायसवाल जी? हाँ, काम किए हैं, हर साल देखते हैं, अच्छा खासा काम करवाते हैं। काम करवा रहे हैं। और तेजस्वी यादव जो कह रहे हैं कि माई बहन मान योजना में 2500 रुपया हर महीने प्रति माँ बहन को देंगे, और 200 यूनिट बिजली फ्री करेंगे, और 500 में सिलेंडर देंगे। कहाँ वोट नहीं करना है? नहीं, वो सब गलत बात है, वो सब नहीं है। नहीं है कुछ नहीं। चलिए, मैं और लोगों से जानने का प्रयास कर रहा हूँ। जी, आप कहाँ से हैं? नेसौरा से हैं। आपसे जानना चाहूंगा, आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं ढाका विधानसभा क्षेत्र में? पवन जायसवाल। पवन जायसवाल सपोर्ट कर रहे हैं। काम किए हैं? जी। यानी खुश है आप? जी, एकदम खुश। यानी फिर से झंडा लहराना है यहाँ पे? जी। चलिए, अच्छा बात है यहाँ पे पवन जायसवाल जी। मैं आपसे जानना चाहूंगा, आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं? जी, मेरा नाम अब्दुल मोहम्मद हुआ। जी जी, मैं सपोर्ट करता हूँ RJD को, फैसल रहमान को। जी। आई बीजेपी वाला जो है ना, ये विकास नहीं विनाश कर रहे हैं। वो सामने दिखाइए, वो सोलर लगा हुआ है, उधर सामने दिखाइए ना आप लोग, ये सोलर लगा हुआ है। एक दिन लगा, समझे, जिस दिन लगा आधा घंटा जरा, उसके बाद ये जरिए नहीं रहा है, समझे। तो इसमें पवन जायसवाल का क्या गलती है? पवन जायसवाल का गलती नहीं है, उनके कार्यकर्ताओं ने ये इनको ठीक कराने का काम करे। हम लोग तो वार्ड को भी बोले, वार्ड को ही फोन करवाए। वार्ड कौन है यहाँ पे? यहाँ पे अभी वर्तमान में 9 नंबर वार्ड ये सोलर लगवाया हुआ है, कोई सुनवाई नहीं है। 6 नंबर वार्ड से फोन करवाए, समझे, तो वो कह रहा है कहाँ कुछ हो रहा है, अभी नहीं बन रहा है, ये वो, समझे। तो यहाँ पे मुखिया जी कौन है? मुखिया जी मोहम्मद कमरू जमा हो गए। मोहम्मद कमरू जमा जी। उनसे आप शिकायत किए हैं कि इस जी ना, अभी शिकायत उनसे हम लोग नहीं किए हैं, बाकी सब कितना दिन पहले सोलर लगा? ये लगभग 2 महीना हो गया सोलर लगे हुए। लेकिन 2 महीने से कितना दिन चला ये? एक दिन, जिस दिन लगा उसी दिन आधा से 1 घंटा जला, उसके बाद ये सोलर एकदम बंद हो गया। उसके बाद कोई सुनवाई नहीं है। यानी सोलर को लेकर बीजेपी से नाराज है? जी नहीं, सोलर से लेकर नहीं, बहुत कुछ से नाराज है। क्या और क्या नाराजगी है? इतना अच्छा है, शिक्षा नहीं है, भ्रष्टाचारी है, ब्लॉक में जाइए घूस लेकर काम करता है लोग, और उसके बाद पलायन बंद होना चाहिए, बेरोजगारी है, ये विकास नहीं कर रहे, विनाश कर रहे हैं बीजेपी वाले लोग। 125 बिजली फ्री किए हैं, मतलब राशन फ्री मिल रहा है। तो वो देखिए, राशन से क्या होगा 5 किलो से, उससे कुछ होने वाला नहीं है। मुख्यमंत्री महिला रोजगार योजना में सबको 10,000 रुपया दिया गया, सबको नहीं दिया गया। आप आंख उठा के देख लीजिए, हमारे पंचायत में लगभग 50% औरत को आया हुआ, 50% औरत को आ ही नहीं रहा है। जी नहीं, तो
अब की बार आरजेडी का सरकार बनने जा रहा है, तेजस्वी यादव का। अब फुल बहुमत से सरकार बनेगा अब की बनेगा? बार। जी पूर्ण विश्वास है। जी जी, फुल अगर विश्वास तेजस्वी है। यादव का यहाँ सरकार बनता है तो सारे सीटों में सुधार हो जाएगा। एकदम सुधार हो जाएगा। फैसल रहमान को आते हुए इधर से सुधार हो जाएगा और एकदम। लोगों से जानने का प्रयास करो। जी अपना नाम बताएंगे? जमील अख्तर। जी जमील अख्तर जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं ढाका विधानसभा क्षेत्र में? फैसल रहमान को। फैसल रहमान को। क्यों इतना अच्छा काम कर रहे हैं? अभी जो वर्तमान विधायक पवन जायसवाल जी इतना अच्छा काम किए हुए हैं, हर जगह रोड और पुल और बिजली सब चीज समस्या से दूर कर दिया, अब क्या चाहिए? अरे बदलाव होना चाहिए ना, एक ही आदमी रहेगा मन मोटा जाएगा, बदलाव होगा सही रहेगा। अच्छा बदलाव आप चाह रहे हैं कि बदलाव हो? हाँ, तो बदलाव के लिए और भी तो पार्टी है यहाँ पे, आरजेडी को ही क्यों कर रहे हैं? यानी नया जो है जन स्वराज है, आप उसको भी सपोर्ट कर सकते हैं। देखेंगे जिसका हवा रहेगा उसको देंगे, लेकिन अभी फैसल रहमान का यानी जिस हिसाब से हवा रहेगा उस हिसाब से वोट करेंगे, यानी कोई फिक्स नहीं है। नहीं है अभी। चलिए